हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ ध्रुव। वेलकम टू माय चैनल रीनाशंगवा.com। आज मैं आपको बताऊंगा LG स्मार्ट इन्वर्टर 8 kg वॉशिंग मशीन का डेमो। इस वॉशिंग मशीन में 2 इयर्स वारंटी है और 10 इयर्स की इन्वर्टर पे, मोटर पे वारंटी है और इसमें रीस्टार्ट का ऑप्शन है। यह एक टर्बो ड्रम है। ये एक टेम्पर्ड ग्लास है, डायमंड ग्लास है, ये डायमंड ग्लास, और इसका डोर स्मार्ट क्लोजिंग डोर है, यू कैन सी। अब इस पे आते हैं पैनल पे, बटन पैनल पे। इसमें पहला बटन है पावर का, जिससे पावर ऑन होती है और यहीं से ही ऑफ होती है। और इसमें अगर आप कोई सा भी मोड चूज़ करेंगे, मोड चूज़ करने के बाद नॉर्मल में आपके सिंपल कपड़े धुलेंगे, घरेलू जो हम हर रोज़ कपड़े पहनते हैं। टर्बो में हमारे 8 kg की वॉशिंग मशीन है, तो 4 kg के हम कपड़े धो सकते हैं। क्विक वॉश में हमें एकदम जो पसीने वाले कपड़े हैं, बस गंदे नहीं हैं, खंगालना है, इसमें ये उसका भी ऑप्शन है क्विक वॉश का। स्ट्रॉन्ग में जीन्स कपड़े, भारी कपड़े, वर्दी धो सकते हैं। नॉर्मल है, प्री वॉश प्लस नॉर्मल में स्पोर्ट्स के कपड़े और कई सारे कपड़े भी धुल सकते हैं जो बहुत गंदे हों, बहुत ही गंदे। आप ब्लैंकेट भी धुल सकते हैं इस पे आया। अब हमारे एक्वा रिजर्व पे पानी की बचत रहती है। जैसे हमने एक बार कपड़े धुले हैं, धुल दिए, पर उसमें पानी नहीं निकलेगा, बस खंगले हुए मिलेंगे। अब आया जेंटल वुल साड़ीज़। इसमें जेंटल में हमें साड़ीज़ और वुल के कपड़े धुल सकते हैं। टब क्लीन में जैसे हमें कोई भी बेडशीट लाए हैं तो हमें इसके अंदर डाल देनी है और कुछ नहीं करना है, अपने आप सोख होगा। सोख का ऑप्शन यहाँ पे पता लगेगा। दो लाइट दे रखी हैं और इसमें यहाँ पे लाइट दे रखी है, उससे पता भी लग जाएगा हमारा कौन सा मोड चल रहा है और कौन सा मोड नहीं चल रहा। इस बटन का यूज़ आप ऊपर नीचे करने के लिए कर सकते हैं, ये मैंने आपको समझा दिया है। अब ये आया है राइन्स। ये राइन्स हमें खंगालना कितनी बार है। इसमें चाइल्ड सेफ्टी लॉक भी है। चाइल्ड सेफ्टी लॉक तब जाएगा आप 3 सेकंड आप दबाएंगे इस वाली बटन को। ये आ गया, लॉक बन के आ गया, CL बन के आएगा। यही है हमारा चाइल्ड लॉक। अब आया हमारा वॉश मिनट, हमें कितनी देर का करना है और कितनी देर तक नहीं। वैसे ये तो वॉशिंग मशीन पूरी फुल्ली ऑटोमेटिकली है, हमें कुछ करने का नहीं है, बस इस वाले मोड को हमें चूज़ करना है और सर्फ डालना है। फिर भी अगर आप कम ज़्यादा फिर भी इसे कम ज़्यादा आप कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग भी। यह है वाटर लेवल भी वॉशिंग मशीन अपने आप वेटिंग करती है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। 10 तक का, 1 से 10 तक का है। अब हमारा आया है बीपर में आप आवाज़ तेज़ कम कैसी भी कर सकते हैं, जैसे वैसे ही कर सकते हैं इस सारे बटन को दबा के। यहाँ पे मैं भूल गया था कि चाइल्ड सेफ्टी लॉक लगा है, तो मैं इसे बंद करूँगा, तब ये बंद हो गए, फिर मैं आपको दिखाऊँगा। 3 सेकंड फिर से दबाना है। फिर मैंने ऑफ मोड दबा दिया। ऑफ मोड दबाने के बाद अब मैं आया बीपर पे अब मैं ऑफ हो गया, थोड़ा धीरे और तेज़ हो गया, कम, थोड़ा धीरे और हाई। अब आया सॉइल लेवल आपको अपने हिसाब से ही सही करना होगा। लाइट मतलब सॉइल हमारी कैसी है, मतलब कपड़ों में हमारी गंदगी कितनी है, लाइट है, हैवी है, कैसी है, वो आप कर सकते हैं। ये आपको खुद मुँह करना है। मोड सिलेक्ट, तो मतलब ये एक टर्बो ड्रम है, तो इसमें आपको मिलेगा जेंट स्प्रे। जैसे हमारा पुरानी वाली वॉशिंग मशीन होती है सेमी ऑटोमेटिक, उस पर ऊपर झाग आते हैं कपड़े हुए, उसे कोई कपड़ा निकाल नहीं सकता है। बस ये जेंट स्प्रे है, यहाँ से जेंट स्प्रे निकलता है, तो उसे जो भी होता है वो बंद निकल जाता है। इसमें ब्लीच भी होती है, जो भी आपका नील वील डालनी है वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। डिटर्जेंट बॉक्स को आप ओपन करें और इसमें आप डिटर्जेंट डाल सकते हैं। बेहतर है आप घोल के इसमें डालें। इसमें ये लिंट रिमूवर है। इसमें जितने भी गंदे कपड़े हैं हमारे,
मतलब गंदे कपड़ों की जितनी भी गंदगी है इसमें, रुएं वुएं इसमें आ जाएंगे, बाल भी, बटन भी, हर चीज़ आ जाएगी ना ये स्टोर कर सके। ये सॉफ्टनर डिस्पेंसर है, इसमें आप ब्लीच, कंफर्ट इजीली डाल सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको कपड़े धोना बताऊंगा। यहाँ पे मैंने कपड़े सारे डिवाइड कर दिए हैं। ये थोड़े घरेलू जो हम हर रोज़ कपड़े पहनते हैं ये वो हैं, और ये कुछ यूनिफॉर्म्स हैं। और इसमें टर्बो ड्रम है, तो मतलब इसमें ये भी चलेगा जो बीच में है, और ये तीन है, तीन प्लास्टर हैं, एक बड़ा प्लास्टर है, ये सब चलेंगे। अब मैंने ये कपड़े डाल दिए हैं। डालने के बाद अब हम डालेंगे इसमें सर्फ एक्सल। यहाँ पे मैंने 5 चम्मच सर्फ एक्सल का पैकेट सर्फ एक्सल डाल दिया है। डालने के बाद इसे बंद करेंगे, इसे बंद कर देंगे ऊपर से भी। जब तक आपका ऊपर वाला खुला रहेगा डोर, तब तक ये वॉशिंग मशीन स्टार्ट नहीं होगी। अभी मैंने कपड़े डाल दिए हैं, अब हम करेंगे सिलेक्शन। ये हर रोज़ पहनने वाले कपड़े हैं, अब इसे धुलेंगे। पावर की बटन ऑन करें, लाइट आ जाएंगी सब में। अब हमारे कपड़े कैसे हैं, और ये देखें, अगर लेवल इससे कम हो तो इन्हें टर्बो में धुला जा सकता है, तो टर्बो में ही धुलेंगे इसे। अब इस लाइट को नीचे वाले में लिखा है टर्बो वॉश। टर्बो वॉश में हम क्लिक करेंगे और उसमें स्टार्ट और फ्यूज़ वाली यहीं से ही, और बंद होगी यहीं से ही, यहाँ से फंक्शन ऑफ हो जाते हैं। हम इस वाली बटन को क्लिक करेंगे, स्टार्ट करेंगे। अब मशीन सेंसिंग हो रही है, मतलब पानी पता लगाई कितना डलना है और कितना नहीं। आप देख रहे हैं सेंसिंग हो रही है। यहाँ पे वॉशिंग मशीन चल रही है, काला डोर है इसलिए दिख नहीं रहा है। जब सेंसिंग होगी तब ये ब्लिंक करेगा और ये लाइट जलेंगी 3। ये देखिए फ्रेंड्स, कुछ समय नहीं 30 सेकंड में आपका पता लग जाएगा कि पानी कितना लेगी। 4 लेवल बता रही है, तो मतलब 4 में ही धुलेंगे। ये 29 मिनट में धुलेंगे। जहाँ से मैंने सर्फ डाला है, सर्फ आ रहा है पानी के साथ साथ, यहीं से ही पानी आएगा। अब हमें कुछ नहीं कर देना है और बंद करना है। अब हम कुछ भी काम कर सकते हैं। अब टर्बो पे ही धुलेंगे, मीडियम स्पीड पे। जितना भी फंक्शन करा है इधर का, ये सारी वॉशिंग मशीन करा है। वाटर लेवल भी नहीं सिलेक्ट करा है, वॉश भी सही सिलेक्ट करा है, राइस भी इनने खुद ही सिलेक्ट करा है, और स्पेन खुद ही सिलेक्ट करा है। अभी पानी भर रहा है, जब भी पानी भरेगा वैसे स्टार्ट हो जाएगी। ये जेंट स्प्रे ऑटोमेटिकली चलेगा, जैसे ही आपके बुलबुले आ जाएं वैसे ही ऑटोमेटिकली चलेगा। यहाँ पे ये जेंट स्प्रे चल रहा है, पर इसमें दिखेगा नहीं क्योंकि ब्लैक डोर है। अब मैंने यहाँ पे टॉर्च ऑन करी है, देख रहे हैं आप जेंट स्प्रे चल रहा है, और ये पानी को नीचे धक्का मारेगा, जिससे कपड़ों को नीचे धक्का मारेगा ये थोड़ा जेंट स्प्रे, तब ये चलेगी। और ये देख रहे हैं बीच बीच में थोड़ा सर्फ भी है, मोशन फास्ट है। पानी को अगर हम कम बढ़ती कर सकते हैं, जैसे हमारा वेटिंग हो गई है पहले से, अब उसके बाद हमने कपड़े डाल दिए, थोड़े ज़्यादा हो गए, फिर आप अपना वेट पानी सही कर सकते हैं। लेवल पहले धीरे चलेगी, फिर थोड़ी तेज़ चलेगी और तेज़ चलेगी, वो अपने आप ऑटोमेटिकली करेगी। यह कैमरा मैंने थोड़ा अंदर डाला है वॉशिंग मशीन के, जैसे ही मैंने ऊपर करा वैसे ही फंक्शन ऑफ हो गए। जैसे ही फंक्शन ऑफ हो जाएंगे, फिर बाद में 2-3 सेकंड के बाद चल जाएगी। थोड़ी परेशानी हो रही है अंदर कैमरा डालने के लिए। फ़ोन चला गया तो गिर गया, फ़ोन भी धुल जाएगा। देखिए फ़ोन, अभी इस पानी को ज़रूरत है, कपड़ों को ज़रूरत है पानी की, तो वो वॉशिंग मशीन अपने आप ले रही है। वॉशिंग मशीन की 9 मिनट की वॉश थी, अब हो रहे हैं राइंस। पानी इसने खुद अपने आप निकाला है। अब इसका एक बार खंगालेगी, ये भी वॉशिंग मशीन ने खुद ही लिया है। ये ब्लिंक कर रहा है तो मीन्स राइंस हो रहा है, इस पर लिखा भी है नीचे। 19 मिनट बाकी हैं। कपड़े राइंस हो चुके हैं, अब बारी है स्पेन की।
अब यहाँ पे स्पिन होगा हमारा। इस मोड में कपड़े सूखते हैं। ये देखिए मैंने कैमरा वॉशिंग मशीन के अंदर रख रखा है, तो इसलिए आपको साफ नज़र आ रही है। अगर थोड़ी सी भी हो तो सॉरी। ये घूम रही है, स्पिन होगी, अब बहुत तेज होगी। देखिए 7 मिनट लगेंगे स्पिन होने में। ये देखिए मैंने कैमरा बाहर निकाल लिया। अब मैंने थोड़ा टॉर्च लगाई है, अब देख रहे हैं कितना सही लग रहा है। पानी निकल रहा है इनका, पूरे ड्राई होके आएंगे, मतलब आधे घंटे की धूप बाकी है। ये देखिए वॉशिंग मशीन ऑफ हो गई है। अब देखिए बेल बज गई है और आवाज़ आने लगी है, अच्छी सी ट्यून आ गई है, एंड भी लिख के आ जा रहा है, तभी वॉशिंग मशीन खोलें। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को reena.shankar.com। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।